I like birds, but you know what? My relationship with birds is just like any other relationship in Uttar Pradesh. One-sided. They hate me. Birds hate me. Hi, namaste, and welcome to this video where we're going to talk about birds. So, I got a bird feeder, or there were a few options while I was trying to buy a bird feeder कि plastic वाला लेना है. Then there were more expensive options, wooden अच्छा खासा, you know, properly built. तब मुझे ख्याल आया कि मुझे इतनी भी पसंद नहीं है चिड़िया. Like I like them वो प्लास्टिक वाला टाइप का, इतना ठीक है. इससे ज़्यादा नहीं चाहिए जी. So I installed the bird feeder and of course the birds are Indian and being Indian they rejected change, new ideas. Fuck off. Fuck off. Are you a new idea? Fuck you bitch. हम तो ज़मीन पे ही खाएंगे. ओए कुछ लगा रहा उधर, कुछ लग रहा. चल देख के आते क्या है क्या माजरा. अरे होएगा कुछ, अपने को क्या बे, अपना चल कहीं कचरे वचरे में ढूंढ के खाते हैं कुछ. मेरा बर्ड फीडर एक हफ्ते तक अकेला धूप हो ठंड हो कुछ भी हो अकेला बैठा रहा. उसके अंदर जो सीड थी उसके अंदर कुछ प्लांट अजीब से उगने लग गए भाई. कुछ केमिकल रिएक्शन होने लग गई उसके अंदर, लेकिन ये चिड़ियों ने उसके अंदर से खाना खा के नहीं दिया. अल्टीमेटली एक दिन तूफान आ गया और बर्ड फीडर उड़ गया. बर्ड फीडर भी लाइक ए हवा मुझे ले चल अपने साथ. ये दुनिया ये महफिल मेरे काम की नहीं. So I have hand fed a lot of animals. I really like hand feeding animals. I like animals in general. ठीक है, मैं stray dogs को हाथ से खाना खिलाया हुआ है. I've fed cows. What kind of a dog are you? Okay, bye. Squirrels. I've fed squirrels also. ये पाए आराम से. पाँच मिनट शांति से बैठ जाओ ना, ये मूंगफली लेके तो स्क्विरल भी आपके पास आ जाती है. बट दीज मदरफकिंग बर्ड्स, ये अपने आप को क्या समझती हैं बे? हैं? सबसे ज़्यादा बढ़िया यही है कि दुनिया में. Whenever I go to feed birds, अरे ये तो वही है जो हमें रोज के रोज खाना खिलाता है, हमें बहुत पसंद करता है. भागो. अरे नहीं खा रहा भाई तुमको. मैं तुम्हें खाना खिला रहा हूँ, तुम्हें नहीं खाना चाहता मैं. And I do this every fucking day and they still won't trust me. अरे आज ये फिर हमको खाना खिलाने आ गया, पागल है क्या ये, भागो. Then there are a lot of side effects of feeding birds, man. Like you find them cute and you really want, you know, you like it when they eat. और अच्छा लगता है देख के, मन को सुकून मिलता है. But they will come to your balcony and they will shit all over your balcony. आप ज़्यादा देर सराह नहीं पाओगे उस व्यू को. ठीक है, आप ऐसे अच्छे से देख रहे होगे, अरे वाह चिड़िया. Fuck you bitch. So that is it for this video. I hope you liked it and if you did, give it a thumbs up. And yeah, फिर से बनाएंगे वीडियो किसी दिन, किसी रोज़, हर किसी रोज़, क्या कौन सा, कहीं किसी रोज़. पुराने शो याद आ गए. Anyway, I'll see you again next time. Till then, my 3 advices: stay safe, work hard, be happy, and hello dear.